हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल घरेलू नुस्खे। दोस्तों, रोज की तरह आज भी मैं आपको कुछ अलग कि आप कैसे किसी के बालों और भौहों को, आईब्रो को देखकर पता कर सकते हैं कैसे कि उसके नेचर कैसा होगा और उसका फ्यूचर कैसा होगा। तो चलिए बात करते हैं उसके बारे में कि आप कैसे पता कर सकते हैं कि नेचर और फ्यूचर के बारे में। सामुद्रिक शास्त्र में शरीर के अंगों के आधार पर स्वभाव, आदतें और भविष्य की जानकारी दी गई है और इसी के साथ ही और कई चीजें ऐसी पता लगती हैं जिनके बारे में आदमी सोच नहीं सकता। बाल और भौहें देखकर जानिए कैसे है किसका नेचर। दोस्तों, जिसके बाल काले, मुलायम और सुंदर हों वो रिच होते हैं, वो धनी होते हैं और सभी सुख सुविधाएं प्राप्त करते हैं। जिन लोगों के बाल पतले होते हैं उन्हें आसानी से कामों में सक्सेस नहीं मिलती। रूखे और सख्त बाल वाले लोग बहादुर होते हैं लेकिन उनकी मानसिकता संकुचित होती है। एकदम काले बाल वाले लोग गरीब और परेशान होते हैं। सुनहरे बाल वाले लोगों का जीवन स्तर मध्यम रहता है। सुंदर और पतली भौहें वाले व्यक्ति पैसों से रिलेटेड कामों में सक्सेसफुल होते हैं। जिन लोगों की दोनों भौहें आपस में मिली हुई होती हैं वो चालाक और स्मार्ट होते हैं। और अगर भौहों के बाल रूखे और बेजान दिखाई देते हैं तो पैसे की कमी रहती है और इन लोगों का व्यवहार काफी रूखा होता है। और जिनकी भौहें चौड़ी होती हैं और आपस में मिलती नहीं हैं, उन्हें सभी सुख सुविधाएं मिलती हैं। तो दोस्तों, ये थी कुछ बातें जिनको आप देखकर, जिनको आप पहचान कर कुछ आइडिया लगा सकते हैं कि आखिर जिनकी भौहें और आईब्रो कैसी हो, अलग हों, ऐसी हों जो मैंने आपको बताई हैं, तो कुछ आप आइडिया लगा सकते हैं कि उनके फ्यूचर के बारे में, उनकी नेचर के बारे में। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। कुछ मैं नया फिर लेकर आऊँगा। तब तक के लिए मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।